इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ वन प्लस फ़ोन में कहीं पर भी टच करने पर एक साउंड सुनाई दे। इस सेटिंग को कैसे इनेबल करते हैं। इस सेटिंग को इनेबल करने के लिए सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं, इसे ऊपर स्लाइड करते हैं, साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करते हैं, इसे ऊपर स्लाइड करते हैं, हैप्टिक एंड टोन्स पे क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है टच साउंड्स। अभी ये डिसेबल किया हुआ है, इसे यहाँ क्लिक कर इनेबल करते हैं और अभी सेटिंग इनेबल हो चुका है, इसे बैक करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।